कभी किसी को बिना देखे सिर्फ उसकी सांसें महसूस की हैं? राज एक कॉल सेंटर में नाइट शिफ्ट करता था। हर रात उसे वॉशरूम से किसी लड़की की धीमी आवाज सुनाई देती। क्या तुम मेरी मदद करोगे? एक रात उसने हिम्मत की, वॉशरूम में गया। आईना टूटा हुआ था, लेकिन उसमें एक लड़की दिखी, पीछे खड़ी थी। राज पलटा, कोई नहीं था। फिर कान के पास किसी ने धीरे से फुसफुसाया, तुमने मना किया था, अब भुगतो। राज की बॉडी अगली सुबह टॉयलेट में मिली, चेहरा शीशे के टुकड़ों से कटा हुआ। उसके खून से वॉशरूम की दीवार पर लिखा था, अब हर आवाज मौत लाएगी। अगर रात में किसी खाली जगह से आवाज आए तो जवाब मत देना, वो तुमसे सिर्फ हाँ सुनना चाहती है। लाइक करो, वरना अगली सांस उसकी हो सकती है जो तुम्हारे गले के पास रुकी है।